सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियोस आपको बरवक्त मिल सके। नाजरीन वो देशा वो आर ट्रांसफर कर और बैटिंग फैसला है पूरा बाकी मैच तासो लग रुसो खुलाई प्रोग्राम ना बगोर है और दा वीडियो महत्व शेयर करें। मेहरबानी जी लाउल गेंद एब्रार अलमजीब खान स्वाति से वह साउंड ख़राब नहीं दे साउंड सेटिंग कई बार लिखिया दी सुहेल रोज जिसमें ऑर्गेनाइज चीफ चे अगर लिखिया दे साउंड सिस्टम बराबर ही कमेंट्री रूम अगल ले इंशाल्लाह देर जर बता सो कमेंट्री हुआ हो रहा है जरा पोरेशा जी फैज़ुर रहमान साहब कमेंट्री लबन साजिद असवाय राजी हो कम ऑफिशियल कमेंट्रान ची दे आगुई तो इजाज़त छता नूर बार चिक दगदी आगुई तो इजाज़त नहीं कम तो कार्ड बिलाउशे दे आगू बे कमेंट्री की जिका चे देख आरिया राजी और सियासी बयान और की दागे तो वजह ना दुई लगा सख्ती शोर उकड़ा अबूजर भाई ये मेरे ख्याल में 18 ओवर पर मुश्तमिल होंगे। है तो लाहा रूरा पंज रनजी लाउल ने और दे फहीम अजीज चुकाओ लगोला वाइट ले हाँ हाफिज अमीर से 18 ओवर बदी दी जी चिन्हन मैच लग डिले शुरू से दे जगह जुमे रोज हुआ आदि मुझ टेम और आगे तो वजह दू 18 कर ली फाइनल खुला एहसान से फाइनल नहीं जगह जिदा तो उस लदगा चलेगी अगर नंबर सो रिसर्च की कम टीमों ने लगाया था वो लाभ से क्वार्टर फाइनल भी सेमी फाइनल ही थी मीना वालों दा वीडियो में शेयर करें नॉर्मल गुरु सरा।
چھ رنز فسٹ اوور جاری دے اور بیٹس مین عادل جی خان زادہ تیمور نہ بہم تپوس نکو تیمور دی وقت کے سیدھے پر فیلڈنگ باندھ دے دادا اس کرتے شاید تیمور جی اختر زی پی ڈی ایس سے عشرت میں سبا دے سبا نندیاڑ زلمی سر دے عشرت میچ دے اب ان شاء اللہ گروپ پاؤ باندھ یو بجے شروع کی گی جی ابراہیم سے و ابراہیم دیشانی سے و دے وقت دیشان واریر سے دے بیٹنگ دے اٹھ رنز دی لاولنے اوور ختم شو عدل بیٹس مین دے احسان صاحب سکور 8 رنز اشرف ایور اور زبا میں چے دے بدکل فال کندے او نندیاڑ زلمی خالد خان دا ویڈیو میں شیئر کا مسعود خان سے میچ دے دیشان واریر دے او کو زبانڈا یونائیٹڈ دیشان واریر بیٹنگ دے 11 رنز دی دو اوور دے کمنٹری آواز اس راضی جی کیونکہ اگر آج کی بازی گزبانڈا یونائیٹڈ کی ٹیم ہار جائے گی تو اور ٹورنامنٹ سے آؤٹ ہو سکتی ہے کیونکہ اس سے پہلے 3 میچز میں گزبانڈا یونائیٹڈ کو 2 میچز میں شکست کا سامنا ہوا ہے بارہ بنا کسی وکٹ کے اس کا یہ دوسرا اوور جاری
تسلیم اور خراب کھیل اور یہاں پر دونوں پائر سلا مشورہ کر رہے ہیں، میرے خیال سے کچھ مسئلہ کر پیش آیا ہے، دو اوور کے بعد کل سکور 13 بنا کسی وکٹ کے۔ اسمت خان سیو په کیمرا او پزی پدین شو یوز کوم سایت ته شارټ زی هغه کارت په کیمرا مونږ دغه زګه چې ناظرین ته بالو مخ یو ابرار الحق جو کې زبان دا یونایټیډ کې جی بالکل عمران خان نزی پاکشتے کوئی پریشانی نہیں پڑی اس کے لیے، پائے کا پریشر کو نہ بھی مہلا سکور بدل سکور 13 بنا کسی وکٹ کے اس کا یہ تیسرا اوور جاری ہے۔ ابرار الحق اپنے کاٹے کا دوسرا اوور لے کے اور اس کا تیسرا سامنے والے چوٹ سے خطرناک ہو سکتا ہے، تو اسے گھر کے ساتھ کچھ اسکور 14 بنا کسی وجہ کے دشمن بغیر کا اسکور ابراہیم الحق پہلے پچکا لگا ہے دشان واریئرز کو، عادل کرن عادل کپتان ابرار الحق کی گیند پر کلین بال ہو کر واپس جا چکے ہیں۔ ون آؤٹ پوزیشن پر آئے ہوئے، آج کچھ تبدیلیاں کی گئی ہے بیٹنگ لائن اپ میں، آج اننگز کا آغاز کرنے کے لیے فہیم عزیز اور عادل کو بھیجا تھا کپتان نے، اور ون آؤٹ کی پوزیشن پر، اور اس بار ہم کسی نے کیا ہے گیند کو، امپائر کا سگنل آنا باقی ہے کہ گیند کو پیڈ سے یا بیٹ سے ٹکرانے کے بعد گیند گئی تھی تھرڈ مین کی جانب، ایک رن بنانے کا موقع تھا اس ایک رن سے، غلام حسین نے اپنا کاتا گولا سکور ایک رن کے اضافے سے بڑھتا ہوا 15، ایک وکٹ کے نقصان پر آؤٹ ہونے والے بیٹس ہیں عادل اور اس بار بہت ہی زبردست کٹ، فیلڈر کے لیے کوئی موقع نہیں اور گیند تھرڈ مین باؤنڈری لائن کو کراس کر چکی ہے 4 رنوں کے لیے۔ آواز رازی جی
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली मुर्तजा आज एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर है, क्योंकि बहुत ही बड़ा मुकाबला है आज कुजुबाना यूनाइटेड वर्सेस देशान वॉरियर। याद रहे कि देशान वॉरियर ने बाजी करते हुए बैटिंग करने का फैसला किया गया है। गुलाम हुसैन के बीच इस दौरान से कुल स्कोर 21 एक विकेट के नुकसान पर। और इस बार क्विक सिंगल रन आउट हो सकते थे लेकिन खुशकिस्मत रहे और यहां पर हमारा अब देखिए आज मैं देख रहा हूं कि दोशान वॉरियर्स की टीम में आज तब्दीली की गई है। इफ्तिखार आसिफ अजीज को बाहर बिठाया गया है बेंच पर। मेरे ख्याल में ये तो अजीब सा है क्योंकि इफ्तिखार जैसे बॉलर को अगर आप उसकी परफॉर्मेंस देखें तो मेरे ख्याल में इसी मैच में इफ्तिखार को जरूर खेलना चाहिए था। आप क्या कहते हैं इसके बारे में? जिस तरह मेरे ख्याल में इरफान बॉल दशक के पेज पर मेरे प्रोग्राम में के साथ गुफ्तगु की थी तो उन्होंने कहा कि बेस्ट मैच इस मैच से जरूर मिस्टेक हुए थे लेकिन इसी मैच में क्योंकि इसी मैच में तो मेरे ख्याल में खतरे की गुंजाइश ही नहीं है दोनों टीमों के पास। हम दोनों कोशिश करेंगे और इस बार बिल्कुल सही कहा आपने अली मुर्तजा। आज का ये मुआरखा जो है ये दोनों टीमों के लिए काफी अहमियत का हामिल है। कुजुबाना यूनाइटेड के लिए तो आज का मैच बहुत ही अहम है। एक और अच्छी गेंद और समीन में अगर अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र न करो तो ये ज्यादती होगी। इस बीएसएल में हमारे साथ बहुत से इदारों ने तावन किया है जैसा कि हिफ्सा मेडिकल कॉम्प्लेक्स का भरपूर तावन हासिल है इस बीएसएल को जिसके ट्रीटमेंट की टीम अभी अभी ग्राउंड पहुंच चुकी है। खुदा ना खास्ता अगर किसी खिलाड़ी को इंजरी हो जाए तो यहां पर चौकस खड़े हैं। और इस बार एक और अंदर आती हुई बढ़िया गेंद अपने लाइन और लेंथ पर कंट्रोल कर चुके हैं अभी तक कुजुबाना यूनाइटेड के बॉलर। खुलकर खेलने नहीं देते देशान वॉरियर्स को तो हिस्सा के लिए कप्तान की टीम को सबसे बाद और के साथ ही क्या बहुत मदद करने के लिए ना सदा बोलेगा लौट कर अंदर सारे चक्कर बिच बचेगा सारे तो भी कितने सालों किस मत दे से गंदर सारी दिमाग को बसे बसे सदा बेला दबे दम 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 कलंदर कलंदर लवर कलंदर कलंदर लौट कलंदर जितने भी आउटसाइडर है स्पेक्टेटर शायकी ने क्रिकेट उनको चाहिए कि वो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज का जो सर्कल है उनकी जो सीढ़ियां है उनसे ऊपर जाने की कोशिश ना करें। प्लीज आप हमारे सिक्योरिटी हजरात के साथ ताउन कीजिएगा और बटग्राम सुपर लीग के ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के साथ क्योंकि बीएसएल आपके लिए है और आप इसी बीएसएल के लिए तो प्लीज कॉलेज का जो एरिया है उनसे बाहर जाने की कोशिश ना करें। खुशकिस्मत रहे गुलाम हुसैन की गेंद पूरी तरह इकराम के हाथ में आई नहीं। यकीनी तौर पर रन आउट हो सकते थे गुलाम हुसैन। मिसअंडरस्टैंडिंग दोनों खिलाड़ियों के दरमियान लेकिन बलाखिर और यहां पर दूसरा विकेट
कुसुबाद यूनाइटेड के लिए फहीम अजीज 11 रन के बाद आउट हो गए। और आज मैं देख रहा हूं कि इकरामुल्ला की भी विकेट हुई है, यदि वापसी हुई है तो उन्होंने अपने पहले ओवर में यहां पर विकेट ले लिया है। बहुत ही खराब स्टार्ट है यहां पर निशान वॉरियर की जानिब से, बैटिंग करने का इंतजाम किया था कप्तान तस्लीम अजीज ने, मेरे ख्याल में अच्छा फैसला यहाँ पर इस विकेट में, क्योंकि बाद में दुश्वारी करनी पड़ती है 6 सिफर टारगेट में। अगर मेरे ख्याल में अगर बैट्समैन अब आज अगर डट जाए तो मेरे ख्याल में बहुत अच्छा टारगेट मिलेगा कुलबाद यूनाइटेड को। बस बिल्कुल अली मुर्तजा, अगर देशान वारियर की टीम 150 तक रन बनाने में कामयाब हुई तो यकीनी तौर पर बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा, क्योंकि दूसरे इनिंग्स में फिर ड्यू बरसना शुरू हो जाता है यहाँ पर, तो काफी मुश्किल होता है बैट्समैन को खेलना, क्योंकि पिच बॉलर को मदद देती है दूसरी इनिंग्स में, तो काफी मुश्किल होती है बॉलर्स के सामने खेलना। अभी बच्चे आज समझ नहीं आ रही, क्योंकि पहले दोनों मैचेस में तस्लीम अजीज ने ओपनिंग किया था और अब 8 नंबर 4 आए हैं, तो क्या कहेंगे इस हवाले से। मेरे ख्याल में आज मिडिल ऑर्डर में थोड़ी सी तब्दील की है, यानी मेरे ख्याल में प्लानिंग से आ जाए है निशान वॉरियर्स की टीम। बहुत ही जबरदस्त बॉलिंग इस वक्त जारी है इकराम की, जिसने अभी तक इस ओवर में 2 विकेट दिलाई है अपनी टीम को। और टॉस जीतने के बाद तस्लीम अजीज का फैसला क्योंकि दोस्त था, लेकिन आज ओपनिंग में कुछ तब्दीली लेके आए थे, जिसका खामियाजा बदलते हुए आप ऊपर देखने आए हैं 8 नंबर 6 यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया फैसला, लेकिन यहाँ पर मैं तुम जरूर करूँगा अल्ताफ, तो गया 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 पहली बार पर बॉल कर दिया था अख्तर जैब को। अख्तर जैब ने मैंने जिस तरह पहले ही कहा था कि आज अख्तर जैब की ये पिच है बहुत ही शानदार है, अगर पिछले मैच में हमने देखे तो स्पिन के लिए बहुत सपोर्ट कर रही है ये पिच, और आज अख्तर जैब क्या गोल कर पाएगी ये बनाने वाला संगीत बताएगा। और अब हिदायत अल्लाह ने अपने अपने खाते का आगाज में तरफ से किया, और अब निशान वॉरियर का स्कोर 54 विकेट के नुकसान पर। अख्तर जैब आयोजन किस तौर पर दिखाई अंदाज से खेला, वापस से बॉलिंग की जाने फील्डर तोड़ते हुए गए, उन्होंने स्किन को रोकने की कोशिश की, किसी रन का इजाफा नहीं स्कोर बदस्तूर 51। 9वें ओवर का खेल जारी है, क्या जबरदस्त गेंदबाजी जारी है आज شیئر I'm
कप्तान इमरान हुसैन ने गेंद हवाले कर दिया है नसीबुर रहमान का। नसीबुर रहमान अपने बॉलिंग पैड पर तैयार है, करने के लिए तैयार है नसीब का। हिदायत अपने पहले मैच में 86 रन का इनिंग खेला था। देखना होगा कि अपनी टीम को स्पष्ट निकालते हैं या नहीं। शॉर्ट फाइन लेके जाने में इस गेंद को खेला। फील्डर अख्तर देव ने इस गेंद को रोकने की कोशिश की। एक रन बनाने का मौका था, पूरा पूरा फायदा उठाया इसी एक रन के साथ। भारतीय की टीम का टोटल स्कोर है 52 4। अहम विकेटों के साथ और इसके बाद क्या होगा क्या नहीं दीदी तो आने वाला समय ही बताएगा। क्योंकि अगर मैं तो चाहूँ तो भी बाकी है, सात भी बाकी है। तो मेरे ख्याल पावर होटल बहुत है यहाँ पर, बहुत एक जो दस्तियाब है। नसीब रहमान रन अप को भूल गए थे और अंपायर ने इस गेंद को कैंसिल करने की डिसीजन दी। स्कोर बदस्तूर 52 नसीब रहमान दूसरी गेंद फेंकने के लिए ओवर देने के लिए पाँच के बराबर से दूसरे गेंद की गेंद को पॉइंट की जानिब कर दिया है नजीब का फील्डर। मेरे ख्याल में गेंद को फील्ड करना चाहते थे गेंद उनके दोनों टांगों के बीच में से निकल गई। एक रन बनाने का मौका था, पूरा पूरा फायदा उठाया। स्कोर बनता हुआ 53 दसवें ओवर का ये खेल जारी है। बहुत ही बढ़िया इनिंग खेल होगी इस मुश्किलात से तो मेरे ख्याल में दो चार सब पेशान वाले के लिए इससे निजात पाई होगी। मैंने पहले कहा था कि टूर्नामेंट का ये सबसे बड़ा मैच खेला जा रहा है। इस बार ऊंचा शॉट तमाशाई ने कैच पकड़ने की कोशिश जरूर की थी लेकिन गेंद सही तरीके से उनके हाथ में नहीं आई। अच्छे तरीके से मिडिल लास्ट बैट से इस गेंद को खेला था बैट्समैन ने। फील्डर के लिए कोई मौका नहीं, गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर चली गई 6 रन के लिए। और बैटर हिदायत अल्लाह के बल्ले से पहला चक्का बल्ले से आगे सरेश बहुत ही ऊपर या बहुत ही जबरदस्त फील्डिंग एक राम की जानिब से देखने को मिला। हालांकि लेग स्लिप की पोजीशन पर खड़े थे और गेंद आउटसाइड एज लगा तर्मेन बाउंड्री को लेकिन उनकी बहुत ही अच्छी ट्राई यकीनी 3 रन अपनी टीम के लिए यहां पर बचाई है। एक राम नसीब रहमान आज तक दौड़ना शुरू किया तेज हुए पायर इशरत हुसैन के बराबर पायर राम रहे दूसरा खिलाता है और तीन बॉल कर दिया। सम
बैट्समैन अपने एंड पे संभाले तुम्हें अपने साथी कमेंटेटर अब उपर करके हवाले करूंगा माइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम सामीन सजाद जाली अपने सुनने वालों को भारत क्रिकेट स्टेडियम बड़ग्राम से खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया भारत, शदीद मुश्किल से दो चार है इस वक्त ईशान वॉरियर। एक साथ पांच विकेटों के नुकसान पर बड़ा है जाने वहां बिल्डर मौजूद है गेंद को रोकने में कामयाब सिर पाकिस्तान को एक रन से न रोक सके उसे एक रन से कुल स्कोर 65 पांच विकेटों के नुकसान पर देशान वॉरियर्स का स्कोर इन इसका ये 11वां ओवर जारी है। सामीन आपको बताते चले कि आज का ये मैच 18-18 ओवर पर मुश्तमिल है और आज का ये मैच कुजबांडा यूनाइटेड के लिए काफी अहमियत का हामिल है क्योंकि कुजबांडा यूनाइटेड पहले राउंड का आखिरी मैच खेल रही है। इससे पहले उन्होंने 3 मैचेस खेले हैं और 3 मैचों में उनको 2 मैचेस में शिकस्त का सामना हुआ है। अख्तर से के पास से गुजरे हिदायतुल्ला के लिए फील्डर मौजूद है तिमूर शहजाद जब तक गेंद को फील्ड करते हैं रन बनाने का मौका था। इसी तरह से कुल स्कोर 63 देशान वॉरियर्स का स्कोर 5 विकेट के नुकसान पर इसका ही 11वां ओवर जारी है। आखिरी गेंद है इस ओवर की, इससे बाद मजीद 42 गेंदों का गेम रह जाएगा। तरसे से दुपाइया दास से खेले हैं बेहतरीन लाइन पर रन से बॉलिंग करा रही है कुजबांडा यूनाइटेड के बॉलर। अभी तक 66 गेंदों में कुजबांडा यूनाइटेड के बॉलर्स ने सिर्फ 63 रन खर्च किए हैं और 5 मैन बैट्समैन को भी आउट कर चुके हैं। तबाही की शानदार कमबैक है मेरे ख्याल से कुजबांडा यूनाइटेड की इस टूर्नामेंट में, SBSL में, क्योंकि आज का मैच उनके लिए काफी अहम है। तो क्या कहेंगे शदीद मुश्किल से दो चार है ईशान वॉरियर। यहाँ टूर्नामेंट से पहले सबका यही कहना था कि ईशान वॉरियर एक मजबूत टीम है लेकिन गुज़िश्ता मैच में पंचगलवन की तरह यहाँ तो शिकस्त के बाद काफी बेहतर पर चली गई है। आज देखना होगा क्या कर पाते हैं हिदायतुल्ला सामना करेंगे अब अगले बॉलर का। इब्रार कुजबांडा यूनाइटेड के कप्तान आए हैं गेंद करने के लिए और उनका सामना करेंगे हिदायतुल्ला। हिदायतुल्ला के लिए रिकॉर्ड पॉइंट पर एक फील्ड रखी गई है पॉइंट पर मुजीब और एक्स्ट्रा कवर के पोजीशन पर तैमूर। कमेंट्री बॉक्स में तारिक को वेलकम कहते हैं। इब्रार गेंद करेंगे और उनका सामना करेंगे हिदायतुल्ला। ग्यारह ओवरों के बाद 63 5 विकेटों के नुकसान पर अल्ताफ
आज बगैर कोई रन बनाए आउट हुए, फरार गेंद करेंगे और उनका सामना करेंगे हिदायतुल्ला इब्रार। तेज भागते हुए अंपायर इशरत हुसैन के पास ही गुजरे, गेंद की और इस बार नीचे रही गेंद, वापस खेले गेंद मिड ऑफ की पोजिशन पर चली गई, वहां पर अख्तर सेन ने गेंद को फील किया, जब तक गेंद को फील करते थ्रो करते शेलकत्ती के अंदाज में एक रन मुकम्मल किया हिदायतुल्ला ने एक रन के साथ। ईशान वॉरियर 64.5 विकेटों के नुकसान पर अगली गेंद का सामना करेंगे पाकिस्तान, और इस बार बहुत जिंदा गेंद इब्रार अहमद की, इस गेंद को छाने कामयाब रहे इब्रार, दिखाई अंदाज से खेला गेंद करीब में पड़ी रही, फील्डर काफी ठीक पड़ा था, इस वजह से एक रन मुकम्मल किया इन एक रन के साथ 63.5 विकेटों के नुकसान पर ईशान वॉरियर। ईशान वॉरियर ने टॉस जीत कर पहले बैटिंग का फैसला किया है, अभी तक ये फैसला कुछ अच्छा साबित नहीं हो रहा, इब्रार गेंद करेंगे और उनका सामना करेंगे हिदायतुल्ला। इब्रार तेज बाकी में अंपायर के पास ही गुजरे, गेंद की और इस बार खेलने की जानिब, गेंद दो फील्डरों के बीच में दाखिल की और फिर बोर्ड गेंद से बाहर चली गई, चार रन निहायत ही दिलकश स्ट्रोक हिदायतुल्ला का, इन चार रनों के साथ ईशान वॉरियर 69.5 विकेटों के नुकसान पर। स्कोर बदस्तूर 69.5 विकेटों के नुकसान पर। इब्रार उठा अंपायर के पास से हट हुए, याकूब लाइन की डोरी पुल करना चाहते थे शॉट्स को लेकिन ऊपर से लेकिन नाकाम रहे, गेंद बैट से या बैट से टकराने के बाद गई है, अंपायर का सिग्नल आना बाकी है, तो बैट से टकराने के बाद ही गेंद गई थी, इसे रन से कुल स्कोर 70.5 विकेटों के नुकसान पर। पांच मेन बैट्समैन आउट होकर वापस जा चुके हैं ईशान वॉरियर्स के, इब्रार उठा को कुछ मसला दरपेश है अपने रनअप में, पाकिस्तान सामना करेंगे, अंपायर के पास ही गुजरे गेंद की अंदर आती हुई गेंद, तो भाई अंदाज से खेलने पर मजबूर किया पाकिस्तान को वापस बॉलर की जाने, स्कोर पर स्कोर 70.5 विकेटों के नुकसान पर ईशान वॉरियर्स का स्कोर। और जैसे जैसे मैच आगे बढ़ती जा रही है तमाशाइयों की तादाद भी बढ़ती जा रही है, ग्राउंड के चारों तरफ अच्छे खासे तमाशाई मौजूद है इस मैच को देखने के लिए, और इस बार बेस्ट फील्डिंग जिसका भरपूर लाभ उठाते हुए रन के लिए दौड़े पाकिस्तान और हिदायतुल्ला, इस एक रन से कुल स्कोर 71 ईशान वॉरियर्स का स्कोर 12 ओवर के बाद, कुल स्कोर 71 यानी 72 गेंदों में अभी तक 71 रन बना चुकी है ईशान वॉरियर्स की टीम, और उनके पांच मेन बैट्समैन आउट होकर वापस जा चुके हैं, मजीद 6 ओवर का गेम रह चुका है, 18 ओवर पर मुश्तमिल आज का मैच, स्कोर कार्ड कुछ इस तरह से है, तस्लीम अजीज 11 रन बनाने के बाद आउट हुए, आदिल 1 रन बनाने के बाद, फहीम अजीज 11 रन बनाने के बाद आउट हुए, आदिल ने 1 रन बनाया, खुदा हुसैन खुदा पर इस्माइल दिशानी से अब्दा वीडियो मखता शेयर का नूर मरगो दूसरा 72.5 विकेटों के नुकसान पर अख्तर जी की निसार सेब तैसा ख्वास्त है जो दवीडो में ता शेर का है नूर मरगुरु सरा काम ने बहुत बढ़िया बॉलिंग कराई और के साथ साथ जरूर और अख्तर सेब ने भी अभी तक बढ़िया बॉलिंग की है, लेकिन इससे पहली गेंद पर एक छक्का देखने को मिला हिदायतुल्ला के बल्ले से, इस छक्के के साथ स्कोर तेजी से बढ़ता हुआ 79
ईशान वारियर 80 रन 5 विकेटों के नुकसान पर तिमूर आए हैं अख्तर जेब के पास उसे कुछ सलाह मशवरे के बाद वापस अपनी पोजीशन पर चले गए हैं अख्तर जेब गेंद करेंगे हिदायतुल्ला अख्तर जेब अंपायर के पास ही दूसरी गेंद की और इस बार है क्या है वहां पर फील्डर का भी दूर करे हैं अंपायर का इशारा देखने होगा बड़ी उम्दा फील्डिंग कहा थे तिमूर जी और सिर्फ एक ही रन बनाने का मौका मिला इन्हें एक रन के साथ 81 विकेटों के नुकसान पर रिलेंस का ये तेरह ओवर जारी है 22 रन अब सामना करेंगे हिदायतुल्ला का अख्तर जेब का 22 रन और इस बार ड्राइव किया है वहां पर तिमूर करे हैं गेंद उनके हाथ से चिपकते हुए गेंद बॉडी लाइन को क्रॉस कर चुकी है चार रनों के लिए और चार रन से स्कोर को नीचे कर पाया कुछ स्कोर कथा करी बोंड्रे मानी वाड़ा माशुमान नस्ती की इधर शहर का जीना बाल बदर मानी होने की लांग ले और लांग आप बोंड्रे का वाड़ा माशुमान नस्ती कल एक वाक्य पेश आया था ख्वाजा फेला अस्वात में एक आउट साइडर को बाल लगा था सर पर जिससे उनकी बोर्ड की हुई थी तो प्लीज आपको चाहिए कि आप अपना हिफाजत खुद करें और जितने भी छोटे बच्चे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि बाल पर नजर रखे और थोड़ा पीछे आ जाए या लिफ्ट अप बाउंड्री पर तोड़ा पीछे जाए इससे पहले कि बॉलिंग की जिम्मेदारी नसीब के कंधे पर लगाए मैं माइक हवाले करूंगा अपने साथी कमेंट होकर वारिस मलकाल गौरव का साथ देंगे मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब शाह खालिद अहमद खान साहब शुक्रिया अबू बकर मेरे साथ इस वक्त मौजूद है और इस मतलब आगे को दो मैन की तरफ खेल लिया चार रन और चार रन हासिल किए इस बार तो पहली बार पर नसीब के चार रन बन गए हैं तो हमारे साथ कमेंट बॉक्स में मौजूद है शाह खालिद जो सीनियर कमेंटेटर हैं निसार मंजिक से मेहरबानी और बड़ी अडेरा शुक्रिया जिस तरह इशारा हुआ था टर्न की तरफ और इस पर दबाव बाई की सूरत में एक रन दो रन टोटल मिले हैं इन दो रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुक्रिया अबू बकर सिवाय बहुत ही खूबसूरत तो छह रन के साथ के साथ बढ़ता हुआ 98 और यकीन तौर पर 22 साल एक ऐसे बैट्समैन है कि वो अली मोहम्मद तनहा से बिलाल लाने दे रहा गले भाई खान पर बात कर रहा था कि वो अभी बहुत जबरदस्त शॉट खेल रहे हैं लेकिन कुछ बात है कि वो शॉट कितने नुकसानदेह है इस तरह अटन में हाफिज अमीर हमजा दानिश से वो अटन में रंजी
नसीब लंबे रन के साथ आए अंपायर के पास कैच वाइज और फिर के लिए नाकाम रहे आदर्श का साथ नहीं था और सीधा आया था उसके पास लेकिन वो लगे सके तो ये मौका मिले पाकिस्तान को लेकिन तौर पर खतरनाक होगा यूनाइटेड कुजबांडा के लिए और यकीनन किस तरह कुजबांडा यूनाइटेड के आज बॉलिंग रही है शाहिद साहब बहुत जबरदस्त बॉलिंग 79 पर सात कुछ नौका कर चुकी है तो काफ़ी नुकसान उठाना पड़ेगा अगर ये मैच कुजबांडा टीम जीतती है तो यकीन मुश्किल से बाहर आ जाएगी फिर दूसरे मरले तक पहुँचने का चांस जरूर है तो अगर पेशान वैरियर भी मेहरबानी निसार से मेहरबानी सागर बनाना वैरियर के पॉइंट बिल्कुल सीधे हो जाएंगे नसीब बगैर किसी विकेट के साथ बहुत खेल गए तो ज्यादा के पास पहुंचे गए गेंद करना चाह रहे थे भीड़ भी है 22 साल मुसलसल गेंद बैठाना चाह रहे हैं मगर बल्ले पर गेंद नहीं आ रही और गेंद विकेट कीपर के पास चार फील्डर ऑफ साइड पर मौजूद थर्ड मैन शॉर्ट थर्ड मैन कवर पॉइंट और लॉन्ग ऑफ पर और शॉर्ट मिडल पर सर बॉल जाने के मरीज फील्डर मौजूद है यो हिदायतुल्लाह वाला ले जी यो बायस खान वाला ले ये वो के बैट्समैन जी दे बायस खान दे स्ट्राइक सुजुकी मोटर पर टकरा रियाज परफेक्ट सीटी स्कैन एंड डिजिटल एक्सरे फिलहाल शूट नसीर नसीर शूट मौलाना रशीद अहमद और इसमें तबाही हुई एक सौ के बाहर अंपायर का इशारा देखना होगा भाई की सूरत में एक रन मौलाना रशीद अहमद मंदबी समाज समाजी और सियासी शख्सियत बुराने पर टकरा डॉक्टर करीमुल्लाह थाईलैंड स्पोर्ट्स सेंटर पर टकरा एफ स्टार मेडिकल कम्प्लेक्स अल्खिदमत फाउंडेशन बड़ग्राम विजय फार्मेसी और डिकोलॉजिस्ट और तो एक बात मैं आपको और भी बता देते हैं इस मैच के जो कवरेज की जाती है पोलाद बड़ग्राम के पास है उसके राइट से और तमाम मैचे उस पर लाइव आप देख सकते हैं और इसके साथ और मीडिया की जो पर्सन है सारे कहते हैं शुक्रिया अदा करते हैं कि यहाँ पर आकर हमारे साथ तो मैं आपको वॉइस ऑफ बड़ग्राम में इसमें शामिल है इसके साथ ओवर ऑफ बड़ग्राम एस आर अबाउट बड़ग्राम फुलाद बड़ग्राम मुख्तलिफ चैनल पे आप ये देख सकते हैं ओवर बड़ग्राम इसमें शामिल है यकीन और एक हम भूल गए ग्रीन बड़ग्राम पर भी आप ये मैच लाइव देख सकते हैं लाइव रिकॉर्ड किया जा रहा है यहाँ पर जी बाबू खान से बात है आउट चाहिए दा बायस्तान हम आउट चाहिए दे ब्रार पापा बंदी दे ओवर खुजमा बखेल दस वाला सम ओवर जारी दे अटन नुनन मेरन जी चेक लाड़ियन आउट हसन से मेहरबानी सा सुखड़ा मेहरबानी मीडिया का रोल यकीन तौर पर सोशल मीडिया पूरे इस वक्त सोशल मीडिया पे ये भी ऐसे छाया हुआ है जब भी आप लॉग ऑन हो जाते हैं तो आपको ये मिलेगा कि आप मैच लाइव जारी है वो लाइव था काफी अच्छा किरदार है इस टूर्नामेंट को कवरेज करने में तो हम जिस तरह मेरा ये मैच मुकाबले शायकों के साथ इजाफा भी होता है जो शेख है वो शेख के साथ यहाँ पर आकर टूर्नामेंट देखते यकीन तौर पर ये अच्छी बात है कि जब हम यहाँ नहीं होते तो लाइव ही सारा कुछ देखते हैं और लाइव दिखाते हैं इतिहाई अच्छी होती कवरेज है और बड़े अच्छे होने कैमरे लाए हुए हैं तो हम उनको दाद देंगे यकीनन आप जहां भी हो मीनावाल हो देशान वारियर सूरज मुकम्मल सला शुभ खिलाड़ी ने आउट दे दिया हुई जबरदस्त से इब्रार की और वो हुआ कि सुरंग का इजाफा नहीं 106 खिलाड़ी आउट इन्हें कई 15 ओवर बीस असम ओवर दे सोरन जी और शुभ खिलाड़ी ने आउट दी देशान वारियर जिस तरह दोनों बल्लेबाज खेल रहे हैं तकरीबन वह सुरक्षित तक जरूर जाएंगे इब्राहिम गेंद पर जबरदस्त गेंद पर टकराती हुई गेंद गई
फील्डर के पास किसी रन का इजाफा, एक रन लगा था सर, तो ओवर बाई किसी रन में ये सिंगल हासिल किया दोनों बल्लेबाजों ने, वन रन परफेक्ट। तो जिस तरह की बॉलिंग में बांडा यूनाइटेड की अगर बांधा हुआ है निशान वॉरियर को, अगर जो उनके पास बड़ी अच्छी लाइन बैटिंग लाइन मौजूद है, बड़े अच्छे उनके पास ये जो अब साल आए हैं तो ये बड़ी अच्छी मगर अभी तक उनका खेल करने का मौका नहीं मिला। तीन दो युवा का प्रयोग किया गए थे यार सीधे मैं एक पकड़ा हुआ था अठारह ओवर में अगर इसमें जो वापस आने हैं, लेकिन ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि क्रिकेट एक ऐसी खेल है कि इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन इंतहाई नाकाबिल दो गेंद सौ की बात है, एक गेंद सौ की बात है, एक निजामा और ओरा मेरा बानी द वीडियो में खता शेयर का बैट्समैन ने साजिद साजिद इज द न्यू कमर एंड ही विल फेस टू इब्रारुल हक द फेमस द पॉपुलर इन द लीग ऑफ अडगाम बैटिंग के साथ साथ बेहतरीन फील्डर भी है और एक बेहतरीन बॉलर भी है। शाहरुख साहब इब्रार के साथ इंटरनेशनल मैच खेलने का तजुर्बा भी है, इससे यहाँ पर इसके बहुत इस्तेफादा आप लोग अगर डायरेक्ट लफ्टी स्टंप तो यकीन शाहरुख साहब ने और बिल्कुल निसार से नजबाशा था, बिल्कुल सलाम हूँ नाजबाचा या फुट स्टेशन मान लिया थे फुटबॉल उबासी और ये कोशिश होती है क्रिकेट के मैदान में जो आपको काम देती है और ये इनिंग का 15 ओवर खेला, 15 ओवर के बाद दिशांत वॉरियर 101 7 पर खेल देता है और जूम चेक कर जूम चेक कर चला चेक कर चला कर लेकिन साजिद खान से और दीजिए सरजमीन मेहरबानी जी सौ रोशनी दसन राहुल बैठे राहुल ने सत खिलाड़िया नौ सिग्नल बिल्कुल निसार से कमेंट्री चीज़ शाहली से दिए और
وارس ملکان لے او لگ رسو وارس ملکان با راضی زمو خواتا اگو با تجزیمو پیش کئی نو نو وارس خان روز زمنگ خکا میٹر ٹو دے دیو انشاءاللہ راضی دا سبا تجزیمو پیش کئی دی میچ بارے کی او سبا نا با آغا چی دے عمری لوم روان دے ناز بادشاہ خان جگہ سلام ہوئی نثار منجا کا وعلیکم السلام سنگل एक बार फिर मिलाल को फुलटाकर गोल को केंद्र की बाउंड्री की तरफ के लिए एक ही रन बनाने का मौका तो बहुत जबरदस्त गेंदबाजी जारी इस वक्त रोज जमान उम्दी नाज बाचा खान रिजिस्टेंस पैदा कर रहे हैं इस वक्त इकराब परेशान वॉरियर जिस तरह पहले उन्हें कह रहे थे अगर आज वैसी कितने तो यकीन टोटल 100 अच्छी बैटिंग करते हैं और उम्मीद यही है की आखिरी दौर में जरूर खेलेंगे इकराम आए پتہ خان رو رہا تھا زوم دے دے نور زوم کی گئی تیمور خان سنگا حال دے خلا دے بڑھ رہا ہمسو سکور دے سکور ہو زمان بخیالا 103-104 رنزی او نہ کلاڑیا نہ اٹھتی اور تو اب میرے ساتھ دوسرا کمنٹیٹر مرتضیٰ سلنگ یہاں پر موجود ہے موجود روا تک میرا شاہد صاحب کے ساتھ جا رہے تھے آپ کے ساتھ 106 رنزی 8 کھلاڑیاں آؤٹ دی او شپاڑا سا ورشی جی کس من ٹرین کو کس من ٹرین کو بیٹسمین سلمان مینوال او دیو کہ من سر جی کم دے موبائل سگنل دی دا بالکل دا غدین نہ زوم کار کی نہ جیس کار کی دوسری اننگ شروع ہو گئی ہاں علی مرتضیٰ ایک بار پھر اپ لوگوں کے چلنے کی پک سے خوش آمدید کہتے ہیں مہربانی سمی خان مہربانی ساڑی ریڈی رمانا نا خوش آمدید کہتے ہیں اور آج کے اگر میں ذکر نہ کروں بہت زیادہ ہوں گے بہت ہی خراب پرفارمنس یہاں پر پریشان ہو رہی تھی کہ سر جی ایسا لگ رہا ہے کہ میرے خیال میں یہ ایک اہم میچ نہیں سمجھ رہے یہاں پر کیونکہ 106 رنز کبیر خان یہاں پر غلطی کی تھی آٹ آؤٹ دی 16 اوور شیدا 17 اوور جاری دے باؤلر چ دے قاری نصیب 15 اوور سے جب پوچھے کے آئے میرے خیال میں بہت خراب پرفارمنس جی خورشید خاطر سے اختر زیب تسا سلام نو رسل اختر زیب اختر زیب یہ لگا اختر زیب ادا اختر زیب دے خاطر سے سلام نو رسل سلمان
और ये मौका दिया है साजिद को, तो अब सामना करेंगे बिलाल। बिलाल लॉन्ग शूटर, बड़ी अच्छी उनकी बैटिंग है और नज़र से देखते हैं, देखना ये है कि अब जीत को कहां तक ले जाते हैं। स्कोर 111 बिलाल हान बैट्समैन दे आज मैच में वापसी किए, अभी तक टोल कर ले चुके हैं इकरा बिलाल। बिलाल बिलाल आउटसाइड हैंड स्टंप, दस अटार बॉल। मेरे ख्याल में अब बिलाल को चाहिए कि वो जो बाकी जो आर के हो उसका सामना करें, क्योंकि वो चक्कर के लिए बचे हुए और आखिरी ओवर में वो कुछ भी कर सकते हैं अपने टीम के लिए। मैं नाजिम तहसील बटग्राम जवरहमान खान खान बिलाल, ओ कैचेस द कॉर एंड सारेज एंड आर स्कोर बॉल, वाओ दैट्स अ क्रूशियल वन। मेंबर तहसील कोल्सन तहसील नायब नाजिम हजरत हुसैन साहब और दीगर तमाम तहसील जाने वाले यहाँ जितने भी हमारे मेहमान हैं, हम सबको मुतादिन कहते हैं। आपको याद होगा कल एक बहुत बड़ा ऐलान किया था नाजिम साहब ने कि इस जनरेटर का और साउंड सिस्टम का जितना खर्चा होगा तहसील एडमिनिस्ट्रेशन उसको अदा करेगी। शुक्रिया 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 तमाम आने वाले शहीदों को मैं एक बार फिर खुशहाली के बहुत लास्ट ओवर पे बल आते हुए सेकंड ओवर फॉर स्कोर 116 बीच में चौका लगाया था बिलाल ने आउटसाइड एक और बड़ी फील्ड के साथ गेंद कर ली थी अली मुर्तजा। बिल्कुल नसीब मिला बिलाल के लिए वैसे क्या करी गए इस बार कट किया तो फील्डरों के प्लेयर, लेकिन यहाँ पर टीमों ने इस बार को फील किया और जब तक फील करते थे तो यहाँ पर एक रन हासिल किया और अब 17 का स्कोर 117 आठ विकेट के नुकसान पर। अगर आखिरी ओवर में ये अपील करता हूँ, अगर आखिरी ओवर में 10-15 रन बच जाए तो मेरे ख्याल में 130 या आखिरी विकेट आखिरी ओवर 117 पर स्कोर 17 ओवर के खत्म पर। अगर यहाँ पर आखिरी ओवर जाता रहा टेबल की बात ना करें तो ज्यादा लोग बड़े चुस्त फील्डर हैं और हम वक्त कोशिश करते हैं कि गेंद तक पहुंचे और इस कोशिश में अक्सर कामयाब हो जाती है अगर एक आसान कैच में छोड़ा भी। अब मजा आएगा शायकों के लिए भी और हमारे लिए भी, क्योंकि अब इस मैच का आखिरी ओवर कराएंगे अख्तर सैफ जो कि पहले अभी तक दो ओवर्स बैठ चुके हैं और अब उनका सामना करेंगे बिलाल। क्या वो चक्का मारेंगे, क्या वो चौका मारेंगे, क्या वो सिग्नल लेंगे या अख्तर सैफ विकेट लेंगे। फर्स्ट बॉल अख्तर सैफ बिलाल इज ऑन स्ट्राइक और यहाँ पर पहली बार का विकेट और इसी तरह निशान वॉरियर्स के लिए तमाम ओवर और अब खुशी बांट दे यूनाइटेड को 117 रन से 118 रन टारगेट दे जी 18 ओवर्स के और 118 रन का हदफ उजबांडा यूनाइटेड दे पा रहा 118 रन दी 18 ओवर्स के। وارس مرکز دا مون خاص کو چه غراشی تاسو تجزیه پیش کی دا کراؤڈ تاسو گتی شای جی شکیل پی ٹی آئی جی زمنگ ملما وارس ملکال سے باش کم کمیٹر دے دارا گے جی وارس ملکال کلا تا پروگرام موبائل سے بس
بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو دی وخت زم موجود مې د کالج کرکټ راوند کې د خوزبانه یونایټډ ورسز دشان ور مې جاری دی اورډر خستا میچ نن جاری دی زکه خوزبانه یونایټډ خستا کم به کو څنګه چې په مخکنی میچ خوزبانه یونایټډ پرفارمنس یقینا قابل تعریف نو دوه میچونه غو اره دی مخکې بللی او دا میچ غو لګټل ډیر ضروری و نو هغه بارے کې تاسو خبر کول غواړم څنګه چې د ابرار پرفارمنس نن هغه کم به کول او انټرنیشنل کلاړي دی ابرار هغه کم به کول د ټیم لپاره خصاین دی او هغه سره سره نصیب دے پیغام ډیر زبردست سین دی څنګه چا کم بیک وکړ تقریبا ټولو کھلاڑانو ایفرټ او نن لاګیدل چې دوی کې یونیټی نن موجود و دا یونیټی لپاره پکار ده هر یو ټیم کې هر دا کوالټی پکار چې هغه یونیټی سره گیم وکړي څنګه چې نن د کوزی بانډا یونایټډ کھلاڑیانو گیم وکړو دشان واریر لپاره بزوم دا ویم چې دشان واریر مخکنی ډیر خسته ټیم دی هغه سره مانسری کې کم کلبونو کې پلیران لبیږي هغه دلته راځي کھیل کې یقینا هغه سره ډیر زبردست تجربه ده هغه تجربې نه फायदा اصلول لپاره دلته زمونږ نوجوانان دي دغه دین او هغه دنه ډیر زیاته फायदा اصلول موږ لپاره چې موږ دا ټیمونو سپورټ کو بی اس ال سپورټ کو څنګه چې دا سپورټ دلته جاری دي نو موږ یو خوشحال سند چې آینده به ان شاء الله ما په بی اس ال کې دغه سي ټیمونو راځي دغه سي کراوډ به راځي څنګه چې دا کراوډ نن دلته موجود دي نو زبردست تاسو ډیر ډیر شکریا ادا کوم او کولا د بډاګرام لایک او شیر کې او دا لایک میچونه په کولا د بډاګرام باندې ګورئ منه هالو وای شبیرا سره ښه سلام ګیم چا دې ها زه ګراوند کې ما زما زما کمره دې څنګه کار دې ما کوم څه داوس ګډیل نه لږه زوم کار نه کیږي زوم سره دیوایس نه پته دیوایس نه پته روان پته ګینګر وړو شو دا ګیپ څه شي غلا کیا څه څه انور سشتي او که زه سنگ کار لګم نه مرما پره به شي سته انده وره دا باندې یہ یہ وقت موسی صدیق شیدائی موجود دے دے بتا سو دے بنا نظر سٹرائک چھ دے دے بارے بتا سو خبرو کی شروع کوم بنامد الوی اللہ چڑیر بخون کے مہربان دے اول سر خوز دا خولا دا بڑا گرام انتہائی شکریہ دا کوم او پس تدینا کم ملگری چمنگ دا سوشل میڈیا بزریہ گوری سلامون ٹولو تا او بیا گرانو ملگرو سنگ جتا سو پتا دا چھ بڑا گرام کی پا 2018 کی ہم د لوبو د لپاره خپل کرکټ سټیډیم موجود نه دی نو په دغه حوالې سره پښتون سټوډنټ فیډریشن او نېشنل یوت ارګنایزیشن مشترکه کال ورکړی دی چې په هغه کې به ان شاء الله موږ سره انصاف سټوډنټ فیډریشن او اسلامي جمعیت طلبه د بډاګرام جي څومره طلبه ګوندونه دي هغه به موږ سره په دغه سټرایک کې مرسته کوي هغه موږ سره او څنګه نېشنل یوت ارګنایزیشن یا څومره یوت تنظیمونه دي هغه موږ سره په دغه سټرایک کې ملګرتیا کوي نو زه د بډاګرام سمره کتون کې چې دی هغه ته ارس کوم ریکوست ورته کوم سمره ځوانان دي لوبغاړي دي هغه نه غوښتنه کوم چې هغه دې راشي ځکه چې دا مسله د پښتون سپورت فدراسیون نه دا مسله یوازې زمانه ده دا د ټول بډاګرام مسله ده او تاسو مهرباني وکړئ چې په دغه سټرایک کې خپه ګنش میر کې تاسو شرکت وکړي او دا سټرایک کامیاب وکړي ځکه چې تاسو تاسو په ځین کې ویجی تقریبا د 10 کالو نه موږ دا خبره اورو چې هر سړی دا خبره کوي چې را بډاګرام کې خلک ځمکنه ورکې نو زما خیال چې دا مسله زمانه ده دا مسله د یو سیاسي ګوند نه ده دا د ایم ان ای ده دا د ایم پی ای ده دا د وکمندو ده هغه نه پکار ده چې سکی خو د کرکټ سټیډیم چې کوم مسله ده هغه مسله د همواره کې او بیا زه ځل بیا ریکوست کوم کوم خلک چې موږ د سوشل میډیا په ذریعہ بهر ګوري هغه دارس کوم چې هغه دي من سره په دغه احتجاج کې مرسته وکي خپل په وال باندې کوم احتجاجي یو دغه موږ شیر کړی دی یو ڈیزائن موږ دغه کړی دی اپلوډ کړی دی مهرباني وکړئ هغه شیر کړئ او د سوشل میډیا په ذریعہ باندې دغه سټرایک دغه احتجاج کې موږ سره شریک شئ او ان شاء الله موږ به د کرکټ سټیډیمونه دغه شنه آباد لرو مقصد زمنګ دادی چې موږ د کرکټ گراوند ته د نشونه خلق بهر کو د شرابونه خلق بهر کو د چرسونه خلق بهر کو او د نشونه خلق بهر کو د کرکټ سټیډیم دراولو زه یو ځل بیا د ولادت بډاګرام انتهایی شکریا ادا کوم او د ټولو کتونکو یو ځل بیا شکریا ادا کوم او د ټولو یو جهان منه مهرباني ډیر ډیر مننه د دې وخت کې موږ سره د بډاګرام
فزیکل ایجوکیشن ډایریکټر موجود دی او هغه سره موږ د بی ایس ایل باره کې خبرې کوو چې هغه د بی ایس ایل باره کې سر سر علي او دی وخت زمون خوا کې دی او له دعوت ورکو سر جی السلام علیکم تاسو د بی ایس ایل لته راځي ګورن تاسو له د بی ایس ایل کې څه خامیان یا خامیان تاسو د کیسه معلومات د وخت سره ده بسم الله الرحمن الرحیم دا خو اول ځل چې د بی ایس ایل دلته دا ټورنمنت منعقد کړ دی ډیر خلک ډیر زیات خوشاله دي تماشای چې دی غم ډیر زیات دي خو بس دا یو خبره د هر چا په خولې د ګراوند نشتی سټیډیم موږ سره کمې دي حالانکه ټیلنټ ډیر زیات موجود دی په دې کې الکانو کې خدای له چا افسوس چې ګراوند نشتی خو بهرحال دا چې چاوم منعقد کړ دی دا ستاسو کم پیج دی او دا څه د نشرو کوونکي چې کم اداري دي دا موږ ډیر شکریا ده نو دلته پروگرام کې ټیلنټ هوتا سو کو د سنگ دی بی اس ایل کې ماشومان راغلي ډېر خپل بیټینګ کې بولینګ کې استاد وسه خیال دا کلان زم مخ ریجن ته یا مخ کې پروینشل لیول مته یا فیډرل لیول مته وتی شي کنه د پروگرام هو بالکل وتی شي چې زمونږ درې ورځې مخ کې د کالج کم چې دا کالج کاری د دې ټورنمنټ او اویلو ته شکست ورکړ دی اریپور نه غټل نن یو غیر سره میچو بیا زمونږه د والیبال د هایر سیکنډري سکول پایمال نن تحصیل ته وته او سبا د کوزبانډې او دغه میچ ته بډاګرام والیبال نو ټیلنډر موجود دی خو افسوس دا چې بس ګراوند او فیسیلټیز موږ ته نشتی او ان شاء الله موږ دا امید کوو عمران خان ته وزیر اعظم ته دا ریکوست کوو چې دې پنځه سال کې کم از کم تحصیل بډاګرام لا سټیډیم چې دا جوړ شي تاسو باندې معلومه کړم چې ور کلاو کراوډ تاسو غره سمره کې ګراوند کې کراوډ موجود دی او نور هم لا راځي یقین دا چې کراوډ موږ نه منسره کې ګورو نه پټه باد کې ګورو د بډاګرام د کراوډ په پرسه څه داسې پیغام وي یاره جی دا خو ډېر ښه موقع ده چې خلک راځي د لری لری نه ځان لا ګاډي بوکي او راځي د پروګرام ته او ډېر زیات خلک تماشای راځي دا بی ایس ایل چې د دې موږ انتظامی شکریا بیا دا کو تاسو ور سره هم شکریا دا کو چې دا خلکو له شغل جوړ شو او دلته راځي ډېر ډېر ما تاسو د استاد جی خبره ور ډېر زبردستي خبره کوي چې بډاګرام کې د ټیلنټ کمی نشته څنګه چې بی ایس ایل نه د پلیئر راوځي ان شاء الله آینده به غټ غټ پلیئر راوځي زموږ کوم فیډرل لیول باندې بلې بیګي پروفیشنل لیول باندې بلې به پاکستان پی سی بی سبا تشکیږي لبیګ ان شاء الله یو خاص اند او تاسو ډېر ډېر ما سره جی کیمرامن سره وارث خان د بډاګرام خلا کالج ګراوند